ओम शांति। तो यहाँ पर हमने ले लिया आधी किलो मिर्च। हम इन मिर्चन को डालेंगे 4। तो यहाँ पर हमने 4 बार धो लिए हैं साफ पानी से बिल्कुल। अब ये धो के हम इनके डंठल में काटेंगे, ये वाले में, और ऐसे हम इन्हें ऐसे काटेंगे। काट के हम इनके अंदर हम नमक लगाएंगे। नमक लगा के हम इन्हें सुखा देंगे। यहाँ पर हमने मिर्च काट लिए हैं, हम इनमें लगा देते हैं नमक। तो इससे नमक लगा कर रखेंगे तो हमारी मिर्च खराब नहीं है। थोड़ी धूप लगाएंगे, ऐसे कोई 1-1.5 घंटा हम धूप लगा के उसके बाद हम डालेंगे अचार। तो कल हमने आपको मिर्च दिखाई थी, मिर्च हमने धो के सुखा दी थी। ये हमारी एक दिन सूख गई पूरी कर दे मिर्च। तो अब आज हम मसाले करने के लिए तैयार अचार के लिए। तो यहाँ पे हमने सौंफ ले लिए, यहाँ पे हमने ले लिए सरसों, और इसके अंदर ही हमने थोड़ी सी राई डाल दी है। अब इन्हें हम थोड़े थोड़े भून देंगे दोनों इकट्ठे। ये हमारा मसाला भून गया, हल्का हल्का भूनना, वह लाल करना। गैस को कर दिया हमने बंद। अब इसे थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसे पीस लेंगे जरा सा, उसके बाद हम इसमें मिलाएंगे। तो यहाँ पर हमने मसाले को पीस लिया। इसके बाद डालेंगे हम हल्दी डालेंगे इसके अंदर। इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग से हमारा अचार खराब नहीं होगा। इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल डालेंगे अब, जिससे हमारा तेल से अचार खराब नहीं होगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। इसमें थोड़ा सा नमक और डालेंगे। पहले हमने नमक डाल दिया था मिर्च में, अब थोड़ा सा और डालेंगे नमक। तो यहाँ पर हमने अच्छे से मसाले को मिक्स कर लिया है। अब इसे मिर्च हमने देखो तेल भी थोड़ा अच्छा से डाला, थोड़ा इससे खराब नहीं होगा। अब हम डिब्बे में कर देंगे। हमारा डिब्बा बिल्कुल साफ है, गर्म पानी से धोकर हमने इसको सुखा दिया था पहले ही। और इसके अंदर हम अचार को भरेंगे। इसमें फफूंदी नहीं लगेगी और अचार आपको 1 साल तक भी नहीं होगा खराब। इसमें भर देंगे हम, भर दिया। अब इसे ढक्कन लगा कर रख देंगे। ये हमारा अचार बन गया। हमारा अचार आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। मिर्च वाला अचार है, ये बहुत टेस्टी बना, और आप खा के देना। 2-3 दिन बाद आप खा लेना इसे।